ठीक करने के लिए भारतीय मानव अधिकार के लोगों ने जिलाधिकारी को सौंपा ज्ञापन। पदाधिकारियों ने कहा 2 दर्जन गाँवों के अलावा सड़क के किनारे कई विद्यालय हैं मौजूद। भारतीय मानव अधिकार संरक्षण ट्रस्ट के जिला अध्यक्ष अभिषेक सिंह राठौर के नेतृत्व में प्रतिनिधिमंडल ने जिलाधिकारी को ज्ञापन सौंपकर बिलेरियागंज से रौना पार की क्षतिग्रस्त सड़क को अविलंब ठीक करने के लिए ज्ञापन सौंपा। जिलाधिकारी से जिला अध्यक्ष अभिषेक सिंह राठौर ने कहा कि बिलेरियागंज से रौना पार सड़क जगह जगह गड्ढों में तब्दील हो चुकी है। सड़क के गड्ढों में बरसात का पानी भर गया है, जिसके कारण रोजाना दुर्घटना घटित हो रही है। अभिषेक सिंह ने कहा कि रौना पार से बिलेरियागंज के बीच लगभग 2 दर्जन से ज़्यादा गाँव हैं और गाँव के लोग इसी सड़क से बिलेरियागंज बाजार व जिला मुख्यालय पर रोजाना आते जाते हैं। इसके अलावा लगभग दर्जन भर से ऊपर सड़क के किनारे विद्यालय हैं। इन विद्यालयों में छात्र छात्राएं पढ़ने का कार्य करती हैं। जब यह विद्यालय जाती हैं तो वाहनों के छींटे से इनका यूनिफॉर्म खराब हो रहा है। अभिषेक सिंह ने कहा कि अगर सड़क की मरम्मत का कार्य नहीं हुआ तो मजबूर होकर के आंदोलन को बाध्य होना पड़ेगा। ज्ञापन सौंपने वालों में जिला अध्यक्ष अभिषेक सिंह राठौर, जिला प्रभारी अभिमन्यु सिंह, उपाध्यक्ष प्रवीण सिंह, सोशल मीडिया प्रभारी गोलू सिंह राठौर, जिला सदस्य मोहम्मद सहद, मीडिया प्रभारी शैलेंद्र सिंह, अनुभव सिंह, प्रदीप सिंह आदि उपस्थित थे। वरुण सिंह, ब्यूरो रिपोर्ट, यूपी दैनिक भास्कर। भारतीय मानवाधिकार संरक्षण ट्रस्ट का जिले का जिला अध्यक्ष हूँ और हम लोग अपने क्षेत्र की बिलेरियागंज से रौना पार से संबंधित जो रोड है उसके क्षतिग्रस्त होने के संबंध में जिलाधिकारी महोदय से मिलकर उनसे अपनी समस्या को अवगत कराया तथा उनसे निवेदन किया कि जल्द से जल्द इस समस्या का निवारण कराएं ताकि हमारे क्षेत्र की जनता को तथा वहाँ पे पढ़ने वाले छात्र छात्राओं को जो समस्याएं हो रही हैं उससे जल्द से जल्द उस समस्या से उसका निवारण हो सके। इस तत्वावधान को लेकर मानवाधिकार का जिले का पूरा संगठन जिलाधिकारी महोदय के समक्ष आज प्रस्तुत हुआ है। क्या बोले जिलाधिकारी महोदय? जिलाधिकारी महोदय ने हमें आश्वस्त कराया है कि जल्द से जल्द ही इस पर मतलब जांच कराकर और इस पर कार्रवाई संगठन को आश्वस्त किया है कि जल्द से जल्द उपयुक्त अधिकारी के द्वारा वहाँ का निरीक्षण कराकर उपयुक्त समस्या का निवारण कराएंगे।